लोग का मैं दिखाने वाला हूँ स्वराज ट्रैक्टर 744 धनकुटिया मशीन में कितना आरपीएम पे चलता है। और दोस्तों देख रहे हैं आप लोग 14 आरपीएम पे चलता है। थोड़ा धूल है इसी नहीं दिखा रहा है। और यहाँ पे देखिए पीटीओ गियर है लगा। और यहाँ पे देखिए कितना शानदार धान कुटा रहा है, गोंडा फेंक रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। क्या आप लोग को भी धान कुटाना है तो कमेंट में ज़रूर बताएं।